फाइनली कांगवा रिलीज हो चुकी है। नमस्कार दोस्तों, मैं बताने जा रहा हूँ क्या था मेरा कांगवा का एक्सपीरियंस, अनुभूति। कांगवा का इंतजार तो बहुत महीनों से था, जब से उसका ट्रेलर आया, जब से उसका टीजर आया था। मगर त्योहारों की गर्मा गर्मी में हम भूल ही गए थे कि कांगवा कभी भी आ धमक सकती है, एंड कांगवा आ ही धमकी। जैसा कि ट्रेलर से ही हम समझ गए थे, नेक्स्ट लेवल वीएफएक्स और सीजीआई का प्रयोग किया गया। अब हम कह सकते हैं कि इंडिया इज प्रोफेशनल इन सीजीआई एंड एनिमेशन। अगर हम सबसे पहले टेक्नोलॉजी एंड एडिटिंग स्किल्स की बात करें तो उसके बाद हम बात करेंगे सिनेमाटोग्राफी की। दिस मूवी इज ऑल अबाउट इमोशंस एंड कमिटमेंट, एंड कांगवा की सिनेमाटोग्राफी इसके साथ पूरी तरह जस्टिस करती है। शिवा की जो स्टोरी थी, शिवा सर बोलना चाहूंगा, ऐसी बेहतरीन लाजवाब स्टोरी लिखने के कारण उसको बखूबी पर्दे पे दर्शाया गया है पूरी टीम के द्वारा। मैंने बहुत से रिव्यू देखे, अलग अलग लोग अलग अलग भसड़ फैला रहे थे कि हम बहुत सारी उम्मीदें लेके गए थे एंड उम्मीदों पे हक दिया। अगर तुम उम्मीदों का कमोड बना के रखोगे तो उम्मीदों पे तो लोग हगेंगे। एंड अगर कांगवा को आप हगना कहते हो, टट्टी जैसे गिरे हुए शब्दों से इसकी तुलना करते हो, तब आप, मेरे को लग रहा है, इंडियन सिनेमा से नफरत करते हैं। ये नफरत किस चीज की? ऐसे रिव्यूअर्स को मैं ये कहना चाहता हूं कि जिस चीज से आप कमा रहे हैं उस चीज को कैसे बनाया जाता है। एक 5 मिनट का वीडियो आप अपलोड करके देखिएगा कभी यूट्यूब पर, आपको समझ में आ जाएगा कितना गुद्दा है आप में। यूं कहीं भी फोन एक हाथ में उठा के कि नमस्कार दोस्तों, मेरी एक्सपेक्टेशन टट्टी कर दी, ये कर दी, वो कर दी, ऐसे करने से 60 सेकंड बोल के आप किसी मूवी का कलेक्शन रोक सकते हो। ऐसा अगर आपको लगता है तो यह आपका भ्रम है। एंड आपके घिसे पीटे डायलॉग कि अगर एक ने क्रिंज बोल दिया है तो उसको भी सारे ही फॉलो करके रखते हैं। ठीक है, तुम लोगों की कम्युनिटी बनी हुई है रिव्यूअर्स की, ठीक है, सब आपस में एक दूसरे को फॉलो कर लेते हैं। एक ने जो सबसे पहले कमेंट कर दिया, मेरे को तो लगता है आप लोगों का ग्रुप भी एक ही है कि वो ग्रुप में जो लाइन डाल दी वो सारे के सारे रट के बोल देते हैं। अपना दिमाग चलाओ। आपके सारे के सारे रिव्यू देख के ही मैं मूवी देखता हूँ। कभी कभी तो मुझे 100% ये शक होता है कि आप लोग मूवी देखे बिना ही रिव्यू कर देते हैं। आखिर रिव्यू देने के वीडियो के 10 सेकंड के अंदर ही 3-4 लोग एक ही मूवी को क्रिंज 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 कैसे बोल सकते हैं, अलग अलग ही स्टाइल्स में, अलग अलग जेनराज में। मेरी ऑडियंस को मैं कहना चाहता हूँ कि क्षमा करे, मैं इन रिव्यूवर्स पर चला गया रिव्यू देने से पहले, क्योंकि इन लोगों का रिव्यू देख के अगर आप किसी मूवी को जज करते हैं तो यह आपकी मूर्खता होगी। इसके लिए आप मेरे को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, बट आप मूर्ख हो। अगर आप इन जैसे टुच्चे रिव्यूवर्स का रिव्यू देख के किसी मूवी को देखने जाते हैं। अजय देवगन की एक मूवी आई थी, औरों में दम कहाँ था, औरों में कहाँ दम था, तब्बू की, ठीक है, उन्होंने उसको गलत बता दिया कि पता नहीं तुम कौन से जमाने की मूवी बना रहे हो। मूर्ख लोगों, सिनेमा का मतलब कम से कम ये ये नहीं होता है। तुम लोगों को जिगरा पसंद आ रही है, एनिमल पसंद आ रही है, इमोशंस भी कोई चीज होती है, ठीक है। वॉयलेंस तो कोई भी बिखेर सकता है, मगर सामने वाले दर्शक के दिल से दिल, ठीक है, जुबिन नौटियाल की आवाज मिल रही थी उसमें, तार सारे के सारे जुड़ रहे थे, ऐसा बहुत कम लोग कर सकते हैं। अजय देवगन ने फिर से बॉलीवुड को जिंदा करने की कोशिश की थी, मगर तुमने उसके बारे में गलत बोल दिया। कांगवा के बारे में गलत बोलोगे तो मुझे बिल्कुल आश्चर्य नहीं है तुम लोगों पर। खैर, कांगवा की तरफ हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कांगवा सीधी ले जाती है अपन को अपने इतिहास में, भारत के इतिहास में। जब रोमन अटैकर्स भारत आ रहे थे, सिकंदर भारत आ रहा था, उस प्रकार का समय था ये। एंड उस टाइम पर अलग अलग कबीलाई लोग कैसे अपने समाज की, अपने समुदाय की रक्षा करते थे, एंड कैसे आपस में उनका मैशअप बैटल फील्ड चलता रहता था, इसके बारे में ये मूवी बनाई गई है। सूर्या इस मूवी का बाहुबली है, मगर बाहुबली से इसकी तुलना करना अपने आप में मूर्खता है। जंगल के नियम दिखाए गए हैं, समुद्री लड़ाइयां भी वास्तव में इसमें डाली गई है।
इमोशंस डाले गए हैं, कनेक्शंस डाले गए हैं, कॉमेडी डालने की कोशिश की गई है, मगर वहां पे अपना 100% नहीं दे पाई। दिशा पटानी को लेके आए हैं, उम्मीद करता हूं कि अगली बार छोड़ के भी आ जाए। अंत में जब कार्थी की एंट्री होती है, मूवी का अंत हो जाता है। और जैसा कि हम जानते हैं सिनेमा में जहां अंत होता है वहीं से प्रारंभ होता है, और खांगवा द्वितीय भाग का शुभारंभ हमारे सामने आता है, जिसका इंतजार कितना लंबा होगा वो हम नहीं जानते, मगर इंतजार समाप्त किया जाएगा ये हम अवश्य जानते हैं। जैसा कि मूवी का अंत दिखाया गया, उसके आगे मैंने सोचने विचारने की कोशिश भी की कि सेकंड पार्ट में क्या दिखा सकते हैं, मगर मैं ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट की स्टोरी के आगे सोच नहीं पाया, और जहां मेरी सोच खत्म होती है वहीं से आई थिंक शिवा सर की सोच शुरू होती है। वो जरूर लेके आएंगे नेक्स्ट 2.5 घंटे का एंटरटेनमेंट जैकपॉट आपके सामने, हमारे सामने। इस मूवी को मैं अपनी जनता के सामने जरूर रिकमेंड करूंगा। 3D में आप देख के आइए, इंडियन सिनेमा का पीक पॉइंट आपको मिलेगा। सिनेमेटोग्राफी, CGI का कमाल आपको देखने को मिलेगा, BGM एंड म्यूजिक का पावर आपको देखने को मिलेगा। तब तक के लिए धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। एंड अगर वीडियो पसंद नहीं आए तो इसमें कोई आश्चर्य वाली बात नहीं है। आश्चर्य तब होगा जब आपको ये आवाज एंड ये चेहरा पसंद आ रहा हो। एंड इन केस अगर आपको आ रहा हो तो मैं जरूर आपसे प्रार्थना करूंगा कि मेक श्योर यू सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद। जय श्री राम। सत श्री अकाल।